आज हम बनाएंगे सबका फेवरेट KFC चिकन जैसा चिकन पॉपकॉर्न। उसके लिए लेंगे हम चिकन ब्रेस्ट पीस, इसको क्यूब्स में अच्छी तरीके से काट लेंगे। फिर उसका हम मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए नमक, पेपरिका पाउडर, थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ा मिक्स हर्ब्स डाल के हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। फिर उसके बाद एक बाउल में मैदा लेंगे। मैदे के ऊपर चिली फ्लेक्स, ओरिगानो डाल के थोड़ा सा नमक ऐड करके हम इसको भी मिक्स करके साइड पे रख लेंगे। फिर हम लेंगे एक बाउल में हम 2-4 आइस क्यूब्स डालेंगे। उसके ऊपर हम दूध और थोड़ा सा पेपरिका पाउडर डाल के इसको भी हम साइड पे रख लेंगे। उसके बाद एक कढ़ाई गरम करेंगे। कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे। जब तक तेल गरम हो रहा है तब तक हम अपने मैरिनेटेड चिकन्स को मैदे वाले बॉल में डालेंगे। फिर दूध वाले पे, फिर मैदे वाले पे, ऐसे 2-3 बार रिपीट करेंगे। और जब चिकन अच्छी तरीके से कोट हो जाए तो उनको हम कढ़ाई में डीप फ्राई करेंगे जब तक ये अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। उसके बाद हम इनको एक बाउल में निकाल लेंगे। उसके ऊपर पेपरिका पाउडर, ऑरिगानो, चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा नमक ऐड करके इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।